तो आज हमारे पास आया है 17 प्रो ग्लास डैमेज में। देख सकते हैं कैमरा नोच के यहाँ पर इसका ग्लास डैमेज है। इस पे हम वायरिंग करेंगे और ग्लास और डिस्प्ले को अलग अलग करेंगे, बड़े ही आराम से करेंगे ताकि डिस्प्ले में कोई डैमेज ना हो, किसी प्रकार का कोई डॉट ना बने। ये हम ग्लास और डिस्प्ले को हम अलग कर चुके हैं। देखिए हमारी डिस्प्ले अभी पूरी ओके कंडीशन में है और हम अब डिस्प्ले पे लगी ग्लू को फटाफट से क्लीन करेंगे और फटाफट से इस डिस्प्ले की पंचिंग करेंगे। और पंचिंग होने के बाद आपको हम इस डिस्प्ले फ़ोन का पूरा फाइनल रिज़ल्ट दिखाएंगे। और हमारी पंचिंग पूरी परफेक्ट हो चुकी है। अब हम फ़ोन को रेडी करेंगे। आप देख सकते हैं फ़ोन की फिनिशिंग, टच प्रॉपर सब कुछ वर्किंग रहेगा। अगर आपके भी फ़ोन में किसी ग्लास ब्रेक होता है या कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमसे रिपेयर करवा सकते हैं।